एक कबूतर खाना बना रहा था। तभी उसे पता चला कि उसके घर में पानी खत्म हो गया है। वो पानी लेने के लिए बाहर आया और जब वो नल से पानी भर रहा था तभी उसकी नजर एक प्रेग्नेंट तोते पर पड़ी जो प्यास से परेशान थी। कबूतर तुरंत पानी लेकर उस तोते के पास गया और उसे पानी पिलाया। फिर उसने तोते को अपने घर ले जाकर उसके लिए एक बड़ा घोंसला बनाया। थोड़े दिनों बाद तोता उस घोंसले में अंडे देती है और कुछ समय बाद उन अंडों से बच्चे निकलते हैं। फिर कबूतर थोड़ी उदास हो जाता है और अंत में वो कहता है कि लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।